रहस्यमय खोज। एक कहानी। एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में रहने वाले बच्चे विक्रम ने रात्रि में एक अजीब सी आवाज सुनी। उसने गांव के बारे में पूछताछ की और आवाज का पता लगाया, जो एक पुराने और छुपे हुए हवेली से आ रहा था। विक्रम ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर हवेली की ओर रुख किया। जैसे ही वे हवेली के पास पहुंचे, एक छुपे हुए गुफा का पता लगाया, जिसमें एक पुराना किताब और एक रहस्यमय गुफा था। विक्रम ने पुस्तक में जब कहानी पढ़ी तो उसमें एक अजीब सी शक्ति की चर्चा थी, जो समय के पार जा सकती थी।